भाई ने यहाँ पे नारियल को तोड़ दिया है। और ये क्या, इसमें तो बंदर का स्केच निकला है क्या? बंदर मंकी बनाएंगे आज क्या नारियल से? पाइप को उसे जोड़ दिया है वैसा ही नारियल। अच्छा, ये फेविकोल डाल के टुकड़े टुकड़े करके यहाँ पे इन्हें जोड़ लिए 4-5 टुकड़े। और रेक माल से इन्होंने गट लिया है बढ़िया से। कुछ पता नहीं लग रहा ये क्या बनाए। ओ, उसका सिर बनाए हैं ये। और इधर ये लगा दिए बाल, हेयर लगा दिए, कैंची से कटिंग कर दिए। ओ वाह, भाई ने तो गजब कर दिया, बहुत अच्छा।